मैं डॉक्टर आरपी सिंह, होम्योपैथी चिकित्सक, आपका अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। यदि आपको किसी भी रोग से संबंधित कोई समस्या हो तो दिए गए नंबर पर निःशुल्क परामर्श हेतु कॉल अथवा व्हाट्सएप करें। आज मैं आपको श्वास खांसी रोगों के लक्षण अनुरूप दवा बताने जा रहा हूं। आप अंत तक पूरी वीडियो को ध्यानपूर्वक सुनें। रोग के लक्षण: कलेजे में दबाव के साथ श्वास कष्ट, रोगी को मजबूर होकर लंबी लंबी श्वास छोड़नी पड़ती है। उपचार: असाई वनेक्स 4 बूंद सुबह 4 बूंद शाम। रोग के लक्षण: रात्रि में खांसी, बच्चों को रोने की वजह से खांसी के समय पंजरी में दर्द, नींद टूटने पर खांसी। उपचार: अर्निका मोंटेना 1X 4 बूंद दिन में 3 बार। रोग के लक्षण: खूब खांसी, बहुव्यापक सर्दी, इन्फ्लुएंजा, दिन में सूखी खांसी और अधिक आंसू गिरना, सवेरे के समय आंखों में आंसू गिरने के साथ ही बहुत खांसी और काफी बलगम निकलना, सवेरे गला साफ करते वक्त काले रंग का बदबूदार बलगम निकलना और खाई हुई चीजों की उल्टी हो जाना। उपचार: फ्रेसिया ऑफिसिनेलिस क्यू 5 बूंद सुबह 5 बूंद शाम। रोग के लक्षण: बहुत ज्यादा श्वास कष्ट, दम्मा, कलेजा धड़कना, तर खांसी, सफेद गाढ़ा बलगम, बूढ़ों को दम्मा या श्वास कष्ट और सर्दी खांसी, बदबूदार मवाद की तरह बहुत अधिक बलगम। उपचार: यूकेलिप्टस ग्लोबुलस क्यू 10 बूंद सुबह 10 बूंद शाम। रोग के लक्षण: इन्फ्लुएंजा, बहुव्यापक सर्दी, स्वर भंग के साथ खांसी और रात में बढ़ना, बहुत ही खांसी के साथ छाती में घाव मालूम पड़ता है। रोगी कहता है कि छाती में जख्म हो गया है। इसके साथ ही हड्डियों में तेज दर्द रहता है। पुरानी तर्क हंसी, हाथ और पैर के घुटनों पर जोर देकर बैठने पर खांसी में कमी होती है। इस रोग में श्वास कष्ट और खांसी पित्त सोने पर बढ़ती है। उपचार: पेटोरियम प्रोफोलिएटम 30 4 बूंद सुबह दोपहर शाम, दिन में 3 बार। रोग के लक्षण: सीने में हमेशा सिकुड़ाव, कठिन प्रकार के श्वास, हर वर्ष लघु श्वास का आक्रमण, बार बार छींके, जुखाम, सायन वाली आवाज के साथ खांसी, लगातार तेज खांसी, छाती बलगम से भी भरी रहती है मगर खांसने पर कुछ नहीं निकलता। कुकुर खांसी, नाक और मुंह से खून गिरे, मितली के साथ फेफड़े से खून गिरना, आवाज भारी, जुखाम के बाद पूरी तरह स्वर भंग रहता है। उपचार: इपिका गुआना 1X 4 बूंद सुबह दोपहर शाम। धन्यवाद।